हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। सो गाइस अभी आपने जो आवाज सुनी वो AR की अपनी वीडियो से बहुत ज्यादा यूज करते हैं। लिटरली गाइस यही एक मेन रीजन है उनका यूट्यूब पे ग्रो करने का, वो भी इतने कम टाइम में। अगर आप भी चाहते हो उनकी तरह से ग्रो करना तो आज की वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। सो हेलो गाइस, मेरा नाम है ऋषभ और आप देख रहे हैं टेक की किताब यूट्यूब चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पे आपको एकदम जेन्युइन और ओरिजिनल कंटेंट मिलता है। सो गाइस मैं लेकर चलता हूँ आपके अपने मोबाइल की स्क्रीन पर, वहां पे आपको सारी चीजें स्टेप बाय स्टेप करके बताता हूँ। अगर आप चाहते हो 2023 में ग्रो करना तो आप ये वीडियो एंड तक देखना, तभी आपकी चीजें एक एक चीज आपकी समझ में आएगी। तो चलो चलते अपने मोबाइल की होम स्क्रीन पर। तो अभी गाइस मैं आ गया अपने मोबाइल की होम स्क्रीन पर और यहाँ पर आने के बाद में आपको अपने फ़ोन में कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। मेरे फ़ोन में अभी गूगल क्रोम ब्राउज़र है तो मैं इसी को ओपन कर लेता हूँ। तो अभी गाइस ये मैंने ओपन कर लिया और यहाँ पर आपको इधर सर्च बार पे सिर्फ एक चीज़ सर्च करनी है, वो आपको मैं सर्च करके बताता हूँ। आपको यहाँ पर सर्च करना है साउंड ऑफ टेक्स्ट। इतना टाइप करने के बाद में आपको यहाँ से सर्च कर लेना है। और गाइस यहाँ पर जो पहली वेबसाइट आ रही है साउंड ऑफ टेक्स्ट, तो गाइस आपको इसी वाली वेबसाइट पे क्लिक करना है। इस वाली वेबसाइट क्लिक करने के बाद में यहाँ पे गाइस आपको अपना टेक्स्ट डालना, मतलब कि आप जो गूगल वॉइस असिस्टेंट की आवाज़ में बुलवाना चाहते हैं वो टेक्स्ट मैं यहाँ पे लिखता हूँ, हेलो दोस्तों। और यहाँ पे एक फुल स्टॉप लगाता हूँ ताकि हेलो दोस्तों कहता हूँ थोड़ा सा वो स्टॉप ले। हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग। तो गाइस ये मैंने इतना लिख लिया है। यहाँ पे जाने के बाद में यहाँ पे इसकी जो लैंग्वेज है उसको मैं हिंदी सेलेक्ट करता हूँ। तो गाइस इसकी लैंग्वेज मैंने हिंदी सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे इधर सबमिट पर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ से थोड़ा नीचे आता हूँ। इधर हो गाइस इसने बना के एकदम रेडी कर दिया। यहाँ से इसको हम सुनते हैं, प्ले पर क्लिक करके इसको हम लोग सुनते हैं। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो गाइस ने ये एकदम बना के एकदम मस्त रेडी कर दिया। यहाँ से इसको हम लोग डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसको यहाँ से डाउनलोड करते हैं, इधर से डाउनलोड करता हूँ मैं इसे। तो गाइस डाउनलोड हो गया, आपको एक बार और सुनाता हूँ। ये देखो गाइस। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो गाइस बस यही सिंपल स्टेप आपको फॉलो करने हैं। सो गाइस जिस तरीके से मैंने आपको सारी चीजें स्टेप बाय स्टेप करके देखें, अगर आप उन चीजों को एक एक चीज को अगर फॉलो करते हैं तो 100% गाइस आप अपनी वीडियोस को गूगल असिस्टेंट वॉइस के थ्रू वायरल करवा सकते, जैसे कि अपने AR के अपनी वीडियोस को वायरल करवाते हैं। सो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को प्यार से लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं आपसे कल एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।